हेलो गाइस, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट कहाँ से लेते हैं। ठीक है, मैं आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगा इस वीडियो में, लास्ट तक बने रहिएगा। ठीक है, अगर आप भी अपने वीडियो में कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट लगाना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा कंप्लीट देखें और वीडियो को स्किप करके मत देखना भाई, क्योंकि अगर आप स्किप करके देखोगे तो वीडियो आपको पूरी समझ में नहीं आएगी और आपको जो है पूरा इसका जो है नॉलेज नहीं मिलेगा। ठीक है, वीडियो लास्ट तक बने रहिएगा। साउंड इफेक्ट के लिए हमको सबसे पहले एक जो है क्रोम ब्राउज़र को है जो आपको ओपन कर लेना है। ठीक है ना, आपको सबसे पहले जो है क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और फिर आपको इधर ऊपर की साइड में जो है होम का जो है टैब दिखता है, उस पर आपको टैप करना है और यहाँ पर आकर के आपको सर्च करना है माई इंस्टेंट्स। ठीक है ना, आपको यही सर्च करना है और यहाँ पर आकर के आपको जो है सबसे ऊपर में ही माई इंस्टेंट्स का जो है वेबसाइट मिल जाता है। ये देखो रेड कलर का दिख रहा है ना, आपको इसी पर टैप करना है। यहाँ पर आकर के आपको बहुत सारे जो है मिल जाते हैं। ठीक है ना, साउंड इफेक्ट। अगर आप इन सबको डाउनलोड करना चाहते हो तो वो भी मैं आपको बताऊंगा इन सबको जो है डाउनलोड कैसे किया जाता है। ठीक है, Your phone ringing. Your phone ringing. Big boy, come pick up your phone. इससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि इनको जो है कैसे डाउनलोड करते हैं। ठीक है, उसको बताने पहले आपको इधर सबसे ऊपर में जो है 3 डॉट मिलते हैं। ठीक है ना, ये देखो 3 डॉट दिख रहे हैं ना आपको, इन्हीं पर टैप कर देना है और यहाँ पर आकर के आपको जो है कैटेगरी चूज करने का भी ऑप्शन मिलता है। ये देखो दिख रहा है ना आपको कैटेगरी का ऑप्शन। अगर आपको कैटेगरी पर जो है चूज़ कर लेना है और यहाँ पर मैं इसमें से आप जो भी कैटेगरी चाहते हो वो कैटेगरी चुन सकते हो, मतलब आपको किस टाइप का जो है साउंड चाहिए। मैं यहाँ से इसको चूज लेता हूँ। ठीक है ना, मीम्स वाला जो है मैंने यहाँ सेलेक्ट कर लिया है। ठीक है, अब मैं आपको यहाँ से सुना कर भी बताता हूँ। ठीक है ना, ये देखो अरे बाप रे! और देखो, ये देखो और आपको दिखाता हूँ। ठीक है ना, बहुत अच्छे अच्छे हैं यहाँ पर। अब एक ये देखो, अब देख तू अब तू गया बेटा, अब तू गया। देख तेरी औकात मैं दिखाता हूँ तुझे। ये देखो। रोम रोम भाइयों। ठीक है ना, अगर आप इनमें से कोई भी जो है डाउनलोड करना चाहते हो तो आपको सिंपल सा इसका जो है ना यहाँ पर नाम लिखा हुआ है, आपको इसी पर जो है टैप करना है। ये देखो इस बटन पर नहीं बल्कि आपको इस नाम पर जो है टैप करना है। आप इस नाम पर जो टैप करोगे ना तो आपको ऐसे जो है खुल कर आ जाएगा। आपको थोड़ा नीचे जाना है और यहाँ पर जो है आपको एक ऑप्शन मिलता है डाउनलोड MP3। आप इसी को इस पर टैप कर दो। ठीक है ना, आप इस पर टैप करोगे ऊपर के साइड में ये देखो डाउनलोड का जो है ऑप्शन मिल जाता है कि डाउनलोड हो गया करके। यहाँ पे नहीं हुआ तो होता हुआ आधा। ठीक है ना, अब मैं यहाँ से आपको ओपन करके बताता हूँ। ठीक है, ये देखो अब मेरे डाउनलोड हो गया है। रोम रोम भाइयों। अब अगर आप इसको जो यूज़ करोगे ना तो आपका कोई भी कॉपीराइट वगैरह नहीं आएगा। ठीक है, मैंने आपको पूरा जो है प्रोसेस आपको बता दिया है। अगर आप हमारी वीडियो पर नए हैं तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और अगर आपको कोई और हेल्प चाहिए तो कमेंट में बता दो, मैं आपके लिए एक और वीडियो लेकर के आ जाऊँगा। ठीक है, तब तक के लिए जय श्री राम, टाटा, बाय बाय, लव यू, टेक केयर।